चक्राता में आई हूँ और मैं अभी बॉनफायर में थोड़ा सा गर्माहट ले रही हूँ। क्या ले रही हो? गर्माहट। तुमको ठंडी लग रही है? हाँ। हाँ? हाँ। तुमको ठंडी लग रही है? हाँ, अनु को भी ठंडी लग रही है। हाँ। अनु को देखिए। अनु हाय बोल दो। अनु हाय बोल दो। क्या कर रहे हो? हाँ? फायर है? कैसा लग रहा है अनु? मजा आ रहा है? देखो उधर खा रहे हो बाबू, क्या खा रहे हो? बिस्किट। अनु मजा आ रहा है? वानी मजा आ रहा है? यम्मी यम्मी बेटा, बेटा डांस करो अनु। फोन में गाना लगा। अनु डांस। शिवानी थोड़ा भैया को देखने दो, पीछे आओ। हाँ ऐसे दोनों लोग। मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस। 1 2 3 रेडी स्टेडी गो। मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस। One, two, 1, 2, 3, go! 1, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 1, 2, 3. Go! हम लोग सोने जा रहे हैं। अभी तो मैं मोबाइल देख रही हूँ और मम्मी भी देखती है मोबाइल। मतलब मम्मी रोटी डाल दो मुंह में। मम्मी रात को वीडियोस बनाती है तो मैं भी आज बनाऊंगी बिना लाइट के। आइस खराब हो जाती है छोटे बच्चों की। आप भी तो करती हो? आप भी तो मम्मा हो कर ना। नहीं। ऐसे ही होता है, सब ऐसे ही होता है। मैं ब्लॉगिंग करूंगी। चाय अच्छी पिलाई थी इसने, बहुत मजा आ गई चाय पिला के ना बाबू। हाँ एक मेरे को दिखाओ। अभी तो चाय तो पी ली हमने और नाश्ता भी कर लिया। अब हम लोग मोबाइल चलाएंगे रात तक और सुबह लेट उठेंगे। कितनी लेट उठोगे? घूमने नहीं जाना है? जाना है। हम लोग कहाँ घूमने आए हैं? हम लोग चिकरी मैदान। हम लोग चक्राता घूमने आए हैं। चक्राता चक्राता कहाँ पे है? चक्राता यही तो है, उत्तराखंड में। उत्तराखंड में चक्राता।